अगर आपको सूखी खांसी की समस्या रहती है और आप सूखी खांसी की समस्या से परेशान हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ऐसा 2 बेहतरीन कफ सिरप जो सूखी खांसी की समस्या को दूर कर देगा। तो चलिए आपको बताते हैं उन कफ सिरप के नाम के बारे में। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए जो कफ सिरप है वो है हिमालय कंपनी की कोलेट SF और जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की बेनाड्रिल, जो आपकी सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए बहुत ही कारगर कफ सिरप है। हिमालय कंपनी की कोलेट SF कफ सिरप का दाम 63 रुपया 100 ml बोतल की है और जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की बेनाड्रिल कफ सिरप का दाम 100 रुपया 150 ml बोतल की है। अगर आप सूखी खांसी की समस्या से परेशान है तो आप एक बार इन कफ सिरप को ज़रूर ट्राई करें। कोई भी कफ सिरप लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। आप खुश रहें और अपनी सेहत का ख्याल रखें।